क्या तुम लोगों ने सोचा कि हमें हिचकी आती क्यों है और ये हिचकी होती क्या है? तो देखो, पहले तो ये समझते हैं कि हिचकी आती ही क्यों है। देखो, इस पिक्चर में हमें हमारी बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स दिखाई देंगे। तो ये लंग्स के नीचे जो मसल टाइप स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसे डायफ्राम बोला जाता है। इसका काम ऊपर नीचे और सिकुड़ना खुलना होता है। तो जब भी हम ज्यादा ठूस ठूस कर खा लेते हैं या जल्दी जल्दी ज्यादा खाने से हिचकी आ जाती है। जब डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट यानी सिकुड़ जाता है और साथ ही में वोकल कार्ड यानी कंठ भी ब्लॉक हो जाता है एक समय पर, तो ये आवाज आती है। हैं? अबे एडिटर गलत आवाज लगा दी। हाँ, ये आवाज। अब तो कर दो सब्सक्राइब।